नमस्कार, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं इंडियन सेंट्रल हिंदी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो सब्सक्राइब कर लिए हैं उन लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड, बदलते मौसम के चलते लोगों को कई तरह की बीमारियां अपने चपेट में ले लेती हैं, खास तौर से खांसी, जुकाम और बुखार। कई लोग इन छोटी छोटी बीमारियों पर न ध्यान देते हुए भी किसी केमिस्ट के पास जाकर दवाई ले लेते हैं, तो कई चाहते हैं घरेलू इलाज। लेकिन क्या आप जानते हैं कि खांसी एक ऐसी बड़ी बीमारी है जिसके एक बार होने से इससे छुटकारा पाना आसान नहीं होता। खांसी जुकाम एक रक्षा प्रणाली है जो वायु मार्ग से बलगम, धूल या धुएं को साफ करने के लिए होती है। तो ऐसे में सवाल उठता है कि सूखी खांसी का क्या इलाज है? क्या सूखी खांसी को घरेलू नुस्खों से ठीक किया जा सकता है? तो इसका जवाब है हाँ, और हम आपको बताते हैं कि सूखी खांसी को ठीक करने के घरेलू नुस्खे क्या हैं जो आपको दिलाएगी सूखी खांसी से राहत। तो जानते हैं सूखी खांसी के लक्षण। दोस्तों, सूखी खांसी में बहुत कम या बिल्कुल बलगम नहीं होता। यह जलन करने वाली होती है और गले में खराश पैदा करती है। कुछ मामलों में यह नाक संबंधी एलर्जी, एसिडिटी, अस्थमा या टीबी भी हो सकती है। इसलिए व्यक्ति को यदि ज़्यादा दिन तक खांसी रहे तो उसे डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए। तो देखते हैं सूखी खांसी का घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खा। आपको इस नुस्खे में इस्तेमाल करना है तेज़पत्ता, काली मिर्च, दालचीनी, तुलसी पत्ता, अदरक और शहद। तेज़पत्ता मसाले के तौर पर इस्तेमाल होने वाली इन पंक्तियों में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं। तेज पत्तों में भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। इसके अलावा इन पत्तियों में कई तरह के प्रमुख मिनरल जैसे कॉपर, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीज, सेलेनियम और आयरन भी पाया जाता है। काली मिर्च, इसमें कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस, कैरोटीन, थायमिन जैसे पौष्टिक तत्व होते हैं। अगर आप इसे खाली पेट खाते हैं तो इसके कई सारे फायदे आपको मिलेंगे। दालचीनी सिर्फ एक मसाला ही नहीं बल्कि एक औषधि भी है, जिसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण कई बीमारियों जैसे आर्थराइटिस, डायबिटीज़, यहाँ तक कि कैंसर जैसी जानलेवा बीमारियों से भी आपको सुरक्षित रखता है। जिंजर, अदरक एक पावरफुल एंटीवायरल है। अदरक को आयुर्वेद का महाऔषधि के रूप में जाना जाता है। अदरक में आयरन, कैल्शियम, आयोडीन, क्लोरीन व विटामिन सहित कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं। तुलसी एक औषधीय पौधा है जिसका प्रयोग सर्दी, जुकाम, खांसी, दांत रोग और सांस की बीमारी में होता है। तुलसी के पत्तियां शरीर में कफ से होने वाली बीमारियों से बचाती है। साथ ही इसका रोज सेवन करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। दोस्तों, हनी, शहद में विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी, आयरन, कैल्शियम, सोडियम, फास्फोरस, आयोडीन पाए जाते हैं। दोस्तों, शहद का सेवन शरीर में शक्ति, स्फूर्ति और ताजगी पैदा कर रोगों से लड़ने की शक्ति भी बढ़ाता है। तो देखते हैं कैसे तैयार करें इन सब का सिरप। इन सभी 6 इंग्रेडिएंट को 1.5 कप पानी में डालकर लगभग 10 से 15 मिनट तक बॉयल करें धीमी आंच पर। 10 से 15 मिनट बॉयल होने के बाद इसे छानकर स्वाद के अनुसार हनी मिला दें। जनरली हम लोग 1 से 2 चम्मच मिलाते हैं अपने टेस्ट के अनुसार, क्योंकि यह सिरप थोड़ा कड़वा होता है। तो आपका सिरप हो गया है तैयार। दोस्तों, ये थोड़ा बिटर होता है टेस्ट में, पर इसके फ़ायदे आपको इस्तेमाल करने के बाद ही पता चलेगा। इसके सेवन का उत्तम समय होता है खाना खाने के बाद, एक गर्म चाय की तरह चुस्की लेकर। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, और ये बताना मत भूलिए कि आपको सूखी खांसी से राहत मिली या नहीं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करो ताकि ये नॉलेज दूसरों तक पहुंच सके, और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो हर 2 दिन बाद अपलोड करता हूं। सब्सक्राइब करने के बाद सब्सक्राइब के बगल वाले घंटे को ज़रूर दबाना ताकि मेरा वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारे ऑफिशियल फेसबुक पेज को लाइक और ट्विटर पर फॉलो ज़रूर करो ताकि हम सब कनेक्टेड रहें।